हेलो दोस्तों, मैं हूं राहुल कुमार और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है राहुल कुमार स्टडी सेंटर। तो दोस्तों फिर से मैं हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज आपको हिस्ट्री के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिए जाएंगे दोस्तों, जो कि रेलवे ग्रुप डी, एसएससी, पुलिस कांस्टेबल, पुलिस इंस्पेक्टर आदि परीक्षाओं में पूछे जाने वाले मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इस वीडियो में पूरा बने रहे और वीडियो को लास्ट तक देखें। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो चालू करते हैं। सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। दोस्तों मेरे सेकंड चैनल का लिंक है जिसको मैंने पिछले वर्ष ही बंद कर दिया। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं पहला क्वेश्चन है, शेरशाह का मकबरा कहाँ स्थित है। जो दोस्तों आपका शेरशाह का मकबरा है वो कहाँ स्थित है, तो सासाराम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किसके शासनकाल में चित्रकला का सर्वाधिक विकास हुआ, तो जहांगीर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 10 मई 1857 के सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ। तो आपको बताना है दोस्तों 10 मई 1857 को सिपाही विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरठ में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नामदेव कहाँ के संत थे। नामदेव कहाँ के संत थे, तो दोस्तों आपको पता ही होगा ये महाराष्ट्र के हैं। किस युद्ध में हुमायूं शेर खां के निर्णायक रूप से दोस्तों पराजित हुआ, कन्नौज का युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, चटगांव शस्त्रागार डकैती से संबंधित क्रांतिकारी थे, तो दोस्तों मास्टर सूर्य सेन। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, 1857 ईस्वी विद्रोह के समय भारत का गवर्नर कौन था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों लॉर्ड कैनिंग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित आनंद मठ का संबंध किस विद्रोह से है। बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित आनंद मठ का संबंध किस विद्रोह से संबंधित है दोस्तों, तो वो है सन्यासी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई। तो ये तो दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट है, 1774 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, किस संधि के अंतर्गत ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा की दीवानी मिली। तो दोस्तों इलाहाबाद के प्रथम संधि, जो कि दोस्तों 1765 में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, गांधी जी ने भारत में सर्वप्रथम सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया। तो दोस्तों ये तो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये हर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। चंपारण, जो कि 1917 में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 1916 ईस्वी में मद्रास के होम रूल मूवमेंट के प्रवर्तक कौन थे। तो ये इनका आंसर हो जाएगा दोस्तों एनी बेसेंट। भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू की गई थी दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों विलियम वेटिक। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था। तो दोस्तों ये तो बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये सभी एग्जाम में क्लास 10th में भी पूछा जाता है दोस्तों, 12th में भी और आगे सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं जो। तो ये अमृतसर में हुआ था दोस्तों, अमृतसर पंजाब में जो है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मैगस्थनीज किसका राजदूत था। तो सेल्यूकस का था। कौन सा विदेशी आक्रमणकारी भारत से कोहिनूर हीरा तथा मयूर सिंहासन उठा ले गया था। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा नादिर शाह।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम से समर्पित है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों नौवां मंडल। तो ये थे दोस्तों कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देख सकते हैं गायत्री मंत्र देवी किस पुस्तक में मिलता है? तो दोस्तों ऋग्वेद। ये सारे के सारे मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया? तो शैव धर्म को। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। इसका दूसरा पार्ट भी आएगा दोस्तों। तो चलते हैं अगले वीडियो में, मिलते हैं दोस्तों। तब तक के लिए जय हिंद।